नमस्कार। फर्स्ट वीडियो, आज के वीडियो का टॉपिक है श्वास रोग में अदरक का प्रयोग। चलिए कैसे यूज कर सकते हैं जानते हैं। अदरक आप सभी के घर में रखा होगा। पहले मैं अदरक लेके आता हूँ। अदरक कहाँ है? आ गया। तो आज के वीडियो का टॉपिक है अदरक का यूज श्वास के रोगों में, श्वास कास या रुचि जो भी हो रहा हो। सबसे पहले ये है अदरक, आप सभी के घर में आराम से ये अदरक मिल जाएगा। और ये है शहद। क्लियर। चलो क्या करना है, अदरक का एक इसमें से ऐसे कोई भी छोटा सा टुकड़ा लो, उस छोटे से टुकड़े को लेकर खरल में अच्छे से कूटो, रस निकालो। आधे से एक चम्मच, आधा चम्मच अदरक का रस लिया तो उसमें एक चम्मच शहद मिलाओ, अच्छे से मिक्स घोल करो और खा जाओ। हो गया। क्या होगा इससे, चलो वो जानते हैं। 3 से 4 कंडीशन में यूजफुल होगा। पहला, जिनको श्वास की तकलीफ होती है उनको यूजफुल होगा। जिनको खांसी की तकलीफ आती है, श्वास मतलब जिनको ब्रीदिंग की इश्यूज होती है वो, जिनको खांसी होती है उनको, जिनको बहुत ज्यादा कफ मिलता है उनको, और जिनको खाने में टेस्ट नहीं आता, मजा नहीं आता, उन सारे लोगों के लिए ये कंडीशन ये यूजफुल है। खाने के पहले सुबह खाली पेट लिया तो ज्यादा फास्ट काम करेगा। खाने के बाद भी ले सकते हो, दिन में 2 बार तक ठीक है। अगर गर्मी ज्यादा लगती है तो अदरक की मात्रा कम कर देना है। मुंह में छाले वाले ये सब आते हैं, एकदम कम मात्रा कर देना है। और शहद की मात्रा थोड़ी बढ़ा देना है। क्लियर। जिनको नुस्खा जानना था वो यहीं तक देखे। अब चलो इसके पीछे का थोड़ा सा साइंस समझते हैं या आयुर्वेद का लॉजिक समझते हैं। अदरक क्या है, ये उष्ण है, गर्म है नेचर में। क्लियर। सेकेंड, ये किस पे काम करता है, आपकी अग्नि बढ़ाने का काम करता है, पाचन बढ़ाने का काम करता है। जो भी श्वास की बीमारी होती है, ब्रीदिंग आपको इश्यूज हो रहे हैं, ये सारी चीजें हो रही हैं, वो किसके कारण होते हैं। तो आयुर्वेद में 2 इंपॉर्टेंट दोष बोले हैं, वात और कफ। ठीक है, 3 दोष हैं। और आपको पहले वीडियोस में बताया है कि दुनिया में सारी बीमारी वात पित्त कफ के कारण होती है। क्लियर। तो उसमें से वात और कफ ये 2 ज्यादा बिगड़ते हैं जब आपको श्वास रिलेटेड इश्यूज होता है। क्लियर। अब ये क्यों बिगड़ते हैं, तो उसके पीछे आयुर्वेद में कारण बोला है कि भाई ये जो पित्त स्थान है, मतलब आपका जो आमाशय है, वहां पे खराबी होती है। और वहां पे खराबी होने के कारण फिर आपका एक्सेस मल मतलब कफ वफ बनने लग जाता है, और वो आपके सीने बीने में जाके आपको खांसी वासी दुनिया भर की तकलीफ करता है। काश्यप संहिता आप पढ़ेंगे तो उसमें से बोलते हैं कि अगर ये अग्नि खराब है तो अग्नि खराब होने के बाद आप जो कुछ भी खाओगे वो कफ में कन्वर्ट होगा। ठीक है। तो हमें क्या करना है, अगर श्वास की बीमारी ठीक करनी है तो हमें ऐसी दवाई यूज करनी है जो कि हमारी अग्नि को बढ़ाने का काम करे, जो कि नेचर में गर्म हो और वात और कफ पे काम करे अच्छे से। ठीक है। भूख बढ़ा दे, खाने में टेस्ट लाने लग जाए, और जो कुछ भी यहाँ पे कंजेशन है जिसके कारण हमें श्वास में तकलीफ हो रही है या फिर बहुत ज्यादा खांसी आ रही है वो निकाल दे। अदरक का क्या नेचर है, गरम है ये नेचर में। ठीक है। अच्छा खासा आपकी बॉडी में बढ़ाने का काम करेगा। स्पेशली ये वात और कफ का नाश करता है। सेकेंड, अदरक का जब आप रस पीते हैं तो आप देखेंगे कि आपकी भूख खुलने लग गई है, और जब आपकी भूख अच्छे से खुलनी शुरू हो जाएगी तो इसका मतलब यह है कि आपकी पाचन अग्नि अच्छी होने लग गई है। जठर अग्नि को ये सपोर्ट करेगा। जब आपकी जठर अग्नि अच्छी हो जाएगी तो जठर अग्नि के अच्छी होने के बाद पहली धातु क्या बनती है, रस धातु। 7 धातुएं बनती है खाने के बाद, रस रक्त मांस मेद अस्थि मज्जा शुक्र। तो वो 7 धातु में से जो पहले नंबर की धातु होती है उसका नाम है रस धातु। ठीक। पहली धातु को हम बोला करेंगे रस धातु। अब ये जो पहली धातु है रस धातु, इसकी ही बीमारी है आपका श्वास रोग। आपकी बॉडी में जो सूजन आती है, शोथ जिसे बोलते हैं, कि ये जो चेहरा है घेंगे टाइप का ऐसे बड़ा सा हो जाता है, फूल जाता है। कई लोग या कई पेशेंट भी हमारे पास आते हैं जिनका शरीर इतना मोटा मोटा हो जाता है, पैर इतने मोटे, कुछ लोग को पिटिंग एडिमा भी हो जाता है, मतलब दबाओ तो ऐसे एकदम खड्डा पड़ने लग जाता है। ठीक है। तो श्वास हो, शोथ हो या खून की कमी हो, ये सब क्या इंडिकेट कर रही है कि जो इसके पहले जो आपका जठर अग्नि था वो बिगड़ा है, इसलिए ये पहली वाली धातु पे कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो रही है। अदरक का रस क्या करेगा, आपकी जठर अग्नि बढ़ा देगा। जठर अग्नि बढ़ने के बाद जो उसके बाद जो प्रोडक्ट बनेगा, पहली धातु बनेगी, वो अच्छी क्वालिटी की बनेगी। ये रस धातु पे भी जाता है तो रस धातु की अग्नि को भी बढ़ाएगा। तो आपके शरीर में जो कुछ भी सूजन हो रही है या आपके शरीर में जो कुछ भी आपको कफ हो रहा है, सीने में प्रॉब्लम हो रही है, उसमें ये काम करेगा। शहद क्यों ऐड किया, शहद इसलिए उसके अंदर ऐड किया क्योंकि शहद एकदम छोटे से छोटे जगह पर जाने की उसकी पावर है। और एक पावर ये है शहद की कि वो कफ कम करता है। वात पित्त कफ की सबसे बेस्ट दवा इस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आयुर्वेद में ये जो वात पित्त कफ है इनके कंट्रोल करने के लिए
हर एक के लिए एक स्पेशल दवा बोली है। तो ऐसा बोला है भाई, वात को जब भी कंट्रोल करना है तो तेल से बेस्ट कोई दवा नहीं होगी। वात को कंट्रोल करके रखना है तो तेल यूज करो, तेल मालिश वालिश ये सब करो, ठीक। पित्त को कंट्रोल करना है तो आप हमेशा घी का यूज करो, क्योंकि पित्त गर्म है, घी ठंडा है नेचर में। तो भाई पित्त की जो भी बीमारियां हैं, गर्मी लगती है, हाथ पैर में जलन होता है, मुंह में छाले आते हैं, बाल झड़ रहे हैं, या बहुत ज्यादा पसीना निकल रहा है, खून निकल रहा है, ये कुछ भी है तो उस टाइम पे आप घी का यूज करो। अगर कफ की कोई बीमारी है, चाहे वो मोटापा है, आलस है, बहुत कफ निकलता है, मुंह में से बहुत थूक निकलता है, या टंग के ऊपर एक लेयर बन गई है, इस तरह की प्रॉब्लम्स हो रही है, या सर्दी खांसी वासी हो रही है, शरीर में कहीं गांठ वांठ होने लग गई है, ब्लॉकेजेस हैं कफ के, साइनस वाइनस ये सब हैं, तो उस टाइम पे शहद यूज करो। तो इसलिए हमने शहद यूज किया है, ताकि अदरक जाकर वात कफ को कम करेगा ही, और शहद है उसके अंदर तो ये और उसकी कई गुना ज्यादा पावर बढ़ा देगा, ठीक। शहद होने से एक और फायदा है, शहद का नेचर ठंडा है, तो जिन लोगों को गर्मी ज्यादा लगती है वो शहद, अगर अदरक के साथ शहद ऐड करके रखेंगे तो तकलीफ नहीं होगी। जिनको बिल्कुल भी गर्मी नहीं लगती, केवल ठंडी ठंडी लगती है बहुत, ये वो बिंदास आधा चम्मच अदरक का रस डायरेक्ट भी ले सकते हैं। शुरुआत 1/4 चम्मच से करो, बढ़ाते हुए 1 चम्मच तक जा सकते हो। कितने दिन करना है तो आपकी कंडीशन देखो, आपको जितने दिनों तक कफ होता है उतने दिन कर सकते हो, वरना 7 दिन मोर देन इनफ है, 7 दिन से ज्यादा करने की जरूरत नहीं। हाँ, अदरक का रस लेने से अगर आपको मुंह में छाले आते हैं, गर्मी होती है, कई लोग बोलते हैं उनको पाइल जैसा होने लग गया है, मल मार के यहाँ पे जलन होने लग गया है, तब आप अदरक की मात्रा एकदम कम कर दो, और अदरक के बदले जो सौंठ होता है, जिसे जिंजर कहते हैं, वो सौंठ का 2 चुटकी पाउडर शहद के साथ ले लो, तो अदरक के रस के मुकाबले सौंठ थोड़ा ज्यादा सेफ है, ठीक, वो आप ले सकते हो। या इसके अंदर आप एक और चीज ऐड कर सकते हो, अगर गर्मी ज्यादा लगती है, मिश्री जो खड़ी साखर आती है वो भी आप इसके अंदर 1/2 चम्मच मिला के, तो आधा चम्मच अदरक, आधा चम्मच मिश्री, 1 चम्मच शहद, मस्त कॉम्बिनेशन मिलाए, ले लिया। अगर बहुत ज्यादा फास्ट रिजल्ट चाहिए तो सुबह खाली पेट ले लो, 1 या 1.5 घंटे या 2 घंटे तक कुछ भी मत खाना। अगर ऐसे चखता है कि नहीं यार खाली पेट मुझे दवा नहीं जमती, तो इसको खाना खाने के बाद में ले सकते हो। इसमें इसको एक और इससे भी ज्यादा स्ट्रॉन्ग करना है तो पान के पत्ते के ऊपर भी इसको लगा के खा सकते हो। अब पान के पत्ते का श्वास के रोग में क्या रोल है वो आगे आने वाले वीडियोस में जानेंगे। ऐसी कौन सी वीडियोस आप और देखना चाहते हैं कमेंट करके आप हमें एडवाइस देते रहिए। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें और अदरक खाते रहें। धन्यवाद।